दोस्तों क्या होगा जब ट्रेन की पटरी पर बुलेट प्रूफ ग्लास रखा जाए। इस एक्सपेरिमेंट को किया है ट्रेन एक्सपेरिमेंट चैनल वालों ने, तो सारा क्रेडिट इन्हीं को जाता है। पहले एक लकड़ी रखते हैं, इस लकड़ी को तो ट्रेन ने बिल्कुल चपटा कर दिया। फिर इसके बाद प्लेट को रखा जाता है। प्लेट एक बार में तो नीचे गिर गई, फिर दोबारा इसको रखा गया, इसको तो इसने बिल्कुल ही चपटा कर दिया। और यहाँ पर फिर रखा गया बुलेट प्रूफ ग्लास को। फिर देखते हैं क्या हुआ। ये क्या दोस्तों, और जैसे ही ट्रेन ग्लास को छूती है कांच वहीं बिखर जाता है और ट्रेन ने इसको कुछ ही मिनटों में चूरन बना दिया। ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें।